अगर आपकी गाड़ी से भी इस तरह की आवाज़ आ रही है और आपकी गाड़ी का माइलेज 10,000 से 30,000 किलोमीटर के बीच में है तो फ़ौरन जाइए अपने नियरेस्ट वर्कशॉप में और दिखाइए। इस इशू की वजह से आपकी गाड़ी का इंजन भी सीज हो सकता है। ये है एचएलए। इसका काम क्या होता है, जैसे आपकी कैमशाफ्ट मूव करती है तो ये वॉल्व की पोजीशन को आपका बताता है, या वॉल्व की पोजीशन को आप ये बोल सकते हो सेट करता है। तो ये ख़राब होगा तो वॉल्व की पोजीशन ख़राब होंगी, जिसकी वजह से वॉल्व बैंड होंगे और आपका इंजन सीज हो जाएगा। ये बहुत ही बड़ा कारण होता है जिसकी वजह से आपकी गाड़ी में ठक ठक की आवाज़ आती है, लो माइलेज। तो बात कर लेते हैं कि अगर हमारी गाड़ी में से इस तरह की आवाज़ आए तो हमें क्या क्या काम कराना है। सबसे पहले गाड़ी का हेड खुलवाइए और आप वोल्व सारे चेक करवाइएगा कि वोल्व तो हमारे कहीं बेंट नहीं हो गए थे, कैम शाफ्ट पे कोई निशान तो नहीं है, कंप्रेशन गाड़ी का चेक कराना है वीक तो नहीं है। अगर ये सब चीज़ें वीक मिलती हैं तो पूरा हेड चेंज होगा। अगर कैम पे निशान और एचएलए में इस तरह का प्ले है तो जस्ट आप कैम और एचएलए चेंज करा सकते हैं, बट उसके बाद भी आपको गाड़ी का कंप्रेशन ज़रूर चेक कराना है कि कहीं कंप्रेशन लो और बाद में हमारा इंजन फेल ना हो जाए।